दोस्तों, माँ की रसोई में आज आपका फिर से स्वागत है। और सुबह का 6:30 हुआ है, मॉर्निंग वॉक से आई हूँ। आज सुबह में हम लोग क्या लेते हैं आपको बता रही हूँ। और हमारे देश में तो इसको काढ़ा बोलते हैं। हम लोग 3 साल से लेना शुरू किए हैं, लेकिन मेरे फैमिली मेम्बर में किसी का ना सर्दी जुकाम होता है ना फीवर होता है। ये एंटीबायोटिक होता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है और न कभी थ्रोट इन्फेक्शन भी नहीं होता है इससे। आइए बताऊं, 2 मिनट में तैयार हो जाएगा। हम लोग इसको पीते हैं, बहुत सुपर मतलब स्वास्थ्यवर्धक है। आपको बता रही हूँ, देखिए। मैंने तुलसी पत्ता अपने बागवानी से लाई हूँ, किसी दिन अपने बागवानी दिखाऊंगी। और इसमें पानी ली हूँ, 3 लोग हैं, 3 कप। और 1 कप अधिक पानी ले लें ताकि जलेगा तो अच्छा होगा। हमारे भाषा में तो इसको काढ़ा बोलते हैं और ऐसे हर्बल टी भी बोल सकते हैं। ये बिल्कुल ग्रीन हो जाएगा। और इसमें थोड़ा सा अजवाइन डाल दूंगी और थोड़ा सा अदरक। इसमें थोड़ा सा काली मिर्च और लौंग का पाउडर थोड़ा सा डाल दीजिए। और मैंने तो रामदेव जी का वो बुरा वाला गुड़ डालती हूँ कि शुगर से वो थोड़ा रहेगा। देखिए, आप गुड़ भी डाल सकते हैं, ब्राउन शुगर बोलते हैं। आप चीनी भी डाल सकते हैं और हनी के साथ भी पी सकते हैं। अब इसको ढक कर पकाएंगे तो इसमें से बहुत सारी खुशबू आएगी, बहुत अच्छी। इसको 5 मिनट तक पकाइए। तुलसी पत्ता, अजवाइन और काली मिर्च, लौंग की पाउडर थोड़ा सा, 1-2 लौंग, 3 लौंग डालिए, चाहे 5 लौंग डालिए। और अदरक और गुड़ डाली हूँ। इसको ढक कर पका लूँगी। अब बस 5 मिनट बाद ये काढ़ा तैयार हो जाएगा। आप पीने से न बुखार होगा न सर्दी होगा। और सब फिर हम थोड़ी देर में आपको फिर दिखा रही हूँ। इसका कलर एकदम ग्रीन टी हरा हरा हो जाएगा। मेरा काढ़ा तैयार हो चुका है, देखिए। और हम लोग 3 लोग हैं, इसलिए 3 कप डाल रही हूँ। अगर 2 कप बनाना हो तो 3 कप पानी डालिए। 1 कप जला दीजिए उसको कि उसका वो हो जाए। और देखिए, अगर 1 हफ्ता चाय के जगह पर ये लेकर पी के देख सकते हैं। बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक, जिसको फीवर भी आ रहा है फीवर ठीक हो जाएगा और बहुत ही फायदेमंद रहेगा। इसमें हम ब्राउन शुगर डाली हूँ, इसलिए ब्लैक हो गया है। अगर आप शुगर डालेंगी तो ग्रीन हो जाएगा। और इस काढ़े को आप ज़रूर पी कर देखिए और टेस्ट भी अच्छा लगेगा और स्वास्थ्यवर्धक भी रहेगा। अब मैंने अजवाइन का भी काढ़ा बनाऊंगी। लड़कियों को पीरियड में क्या फ़ायदा करता है, छोटे बच्चों को उल्टी दस्त में क्या फ़ायदा करता है, नेक्स्ट डे रोज मतलब अलग अलग आपको काढ़ा बताऊंगी। और से टाइफाइड होता है तो हर श्रृंगार है, उसकी काढ़ा बहुत ही फायदेमंद और रिलीफ करती है, अच्छा हो जाता है। तो आइए मेरे, अब तो मैं थोड़ा काढ़ा पी लूँ। और नमस्ते, धन्यवाद। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों और परिवार में इसको शेयर कीजिए ताकि मेरे वीडियो आप लोग को मिलता रहे। नमस्ते।